नंगे पांव, सूर्य पर निगाहें, पूरी सांसें अंदर बाहर। आज मैं एक चीज बताता हूँ। अगर आपको खर्राटे आते हैं सोते समय, तो या तो नाक में एक एक बूंद गाय के घी के डाल के सोइए, अथवा गाय के घी का दिया जला के सोइए। ध्यान रखें, यह भैंस का घी ना हो, नहीं तो नाक चौक हो जाएगी, खर्राटे और बढ़ जाएंगे। जय श्री कृष्ण।